इन्हीं की वजह से अंग्रेज हम लोगों को स्नेक चामर का देश कहा कहा जाता था जब मैं शूटिंग पर जाता था ये पैंसठ साल कांग्रेस ने इस देश को जोक्रई तो करवाया था जो देश की जो दुर्दशा करती थी दो हज़ार के पहले तक तो आज मैं यही कहना चाहता हूँ कि और उसको सबसे ज़्यादा दुखद है कि इनके आज तीनों राज्य हारने के बाद ये लोग जोक्रे पर उतर आए और वो भी किसकी कर रहे हैं क्योंकि प्रथम अब वो सभापति महोदय हैं उपराष्ट्रपति हैं देश उनको सम्मान करा पूरा विश्व भारत को सम्मानित रूप में देख रहा और राहुल गांधी जी उसको वीडियो शूट कर रहे हैं तो ये मैं तो कहूँगा कि आज जो हिसाब से इनकी इनकी दशा और दुर्दशा होती जा रही है इनको सिनेमा करना चाहिए वहाँ पर बढ़िया कैमरामैन बन सकते हैं भोजपुरी सिनेमा इनके जरूर करे के चाहिए आप आवा बहुत बढ़िया शॉर्ट ले लो राहुल बाबू कि ये सब जो काम बा कुल पार्लियामेंट का ये यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी अद्भुत रूप से करता रहा पूरा विश्व में उनका चर्चा बांटे आप लोग ये जो मदारीपन यहाँ कर रहे हो सीढ़ियों पे आप लोगों को सिनेमा में आना चाहिए वहाँ पे आप लोगों को अच्छा सा सम्मान भी मिलेगा आप लोग और बिजी भी रहेंगे क्योंकि तो यहाँ आप लोगों के लिए कोई काम अब बचा नहीं सब प्रधानमंत्री जी अकेले निपटा रहे हैं लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पर बैठे व्यक्ति के बारे में इस तरह की टिप्पणी करना इस तरह की एक्टिंग करना अब इन लोगों से उम्मीद आप और कुछ नहीं कर सकते या अब इससे भी और नीचे गिरेंगे सोचिए इंग्लिश में सदन पे अटैक होता है लोग उसको सपोर्ट कर रहे हैं बारह बार पहले भी हो चुका है उस, उसको बचाना चाहिए उस चीज़ों को सम्मानित रख से प्रोटेक्ट करना चाहिए इन लोग अभी देखेगा इन लोग किस किस लेवल पर ये तीन राज्य के बाद अभी चौबीस के चुनाव के बाद ये कुछ बचेंगे गिनतियों में ये और अग्रेसिव होंगे और ये मानसिक स्थिति अब अपनी अपनी सब लोग इनकी ख़राब होती जा रही है इनकी मानसिक दशा सब लोगों की जब ये हार को तीनों राज्य की ले नहीं पा रहे हैं एक्चुअली जो हमको अंदर से पता चला कि सब लोग रात भर सो नहीं रहे सड़कों पर घूम रहे हैं